तो फाइनली आज हमने लैपटॉप नहीं लिया परचेज़ नहीं कर पाए उसकी वजह ये थी कि यहाँ से जो हम मैंने लेना था मैंने बेसिकली लेना था मैकबुक प्रो लेना था और वो अभी अवेलेबल नहीं था और जो जो जिन शॉपकीपर से अवेलेबल था जिनके पास वो बहुत महंगे दे रहे थे दो हज़ार तक दे रहे थे अभी एक हमारे पाकिस्तानी भाई जो थे शुेब उनका नाम है उन्होंने हमें इस चीज़ की तसली दी है कि जी आपको मुनासिब कीमत में मिल जाएगा मार्केट से कदे कम कीमत पर तो अभी हम लोग वापस जो है ना जा रहे हैं दुबई तो शारजा से तो मैंने सोचा कि यार ये रास्ते की भी वीडियो आप लोगों को दिखाता जाऊँ कि क्या जो है वो सीन है आपको यहाँ पे दुबई में आना पड़ेगा तो आप इस चीज़ का अंदाज़ा लगाएं कि आप वॉक जो है ना वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा करनी पड़ेगी पाकिस्तान में तो आप लोग इजी रहते हैं वो कम ही करते हैं लेकिन यहाँ पर आपको चलना बहुत पड़ेगा और मेरा तो शुक्र है कि जो है वॉकिंग का कोई मसला नहीं है मैं जितना मर्जी मुझे चला लें चार किलोमीटर तीन किलोमीटर मैं आसानी से चल सकता हूँ तो अभी हम बस स्टॉप की तरफ जा रहे हैं अभी हम लोगों ने यहाँ से जे के सिग्नल से एक बस पकड़ी थी रोला के लिए तो रोला ने बैठे रोला के लिए बैठे तो हमें जो है ना वो यहाँ पे बताया गया कि आपको यहाँ से रोला से डायरेक्ट दुबई की जो है वो बस नहीं मिलेगी आप दोबारा से रोला से एक बस पे बैठोगे और वो फिर आपको एक और जो है वो स्टॉप के ऊपर उतारेगी और वो जो है आपको फिर दोबारा से दुबई के लिए जो है ना वो लेके जाएगी तो हमने सोचा कि हम रोला से पहले ही जो है ना उतर जाते हैं ताकि वो आगे फिर जो है वो हमें जो दुबई के जहाँ से डायरेक्ट जो है बस जाएगी वहाँ पर हम जा सकें तो अभी मैं उसी तरफ जा रहा हूँ ये देखें जी दुबई के बस स्टेशन की तरफ तो वहाँ से बस पकड़ेंगे और फिर जो है वो हम लोग दुबई अलसा रशदिया पे जाएंगे स्टॉप पे और राशदिया से फिर जो है वो मेट्रो के ऊपर बैठेंगे नहीं सॉरी मेट्रो के ऊपर नहीं बैठेंगे बस के ऊपर बैठेंगे वो हमें ले कर जाएगी दुबई इंटरनेशनल सिटी तो भाई ये ज़िंदगी दुबई की और मुझे तो वैसे बड़ा मज़ा आ रहा है मैं तो आप लोगों को इंक्रेज करूँगा कि यार जरूर रहें तो भाई जॉब एक्सप्लोर करें दुनिया आपको पता चलेगा कि भाई कहाँ पे रह रही है कहाँ पे बस रही है और पाकिस्तान में चूँकि वो आपको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती उस तरीके तो मैं भी इसीलिए यहाँ पर शिफ्ट हुआ यहाँ पे मूव हुआ हूँ तो भाई ताकि यहाँ पे जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको तो एक्सप्लोर किया जाए तो बड़ा अच्छा लाइफ है यहाँ पर दुबई में एटलीस्ट आप आते हो आपको किसी तरह से कोई डर फील नहीं होता हर तरह से जो है वो आपको एक सिक्योरिटी का एहसास होता है तसली होती है कि यार हम वाकई जो है वो बड़े ईजी जो है वो वे और हाँ। तो ये देखें पैदल चलने का रास्ता है। ये देखें जी ये है दुबई ये ख़ूबसूरत सी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स सुपर स्काई जो है वो नज़ारा दे रही है ये जी दुबई को जाने के लिए ये स्टेशन है यहाँ पर तमाम बसें जो है ना यहाँ पे लगी हुई हैं ये देखें यहाँ पर हम लोगों ने जिस बस को ऊपर सवार होना है वो भी यहाँ पर लगी हुई है